Hello students, this is the assignment discussion of class for class 3 of chapter 7. Assignment discussion का पहला question है, what did Ranji have? Ranji had a 1 rupee coin. Second question, who put the coin on the counter and asked for jalebi each? Answer होगा, Ranji put the coin on the counter and ask for jalebi each. Question number third, who pick up the coin and turned it upside down? Answer hoga, the shopkeeper picked up the coin and turned it upside down. Question number fourth, who took back the coin and gave a hungry look to the hot jalebi each? Answer hoga, Ranji took back the coin and gave a hungry look to the hot jalebi each. Question number fifth, what was his friend's name? Answer hoga, his friend's name was Mohinder. Question number six, who held a fishing rod? Answer hoga, Mohinder held a fishing rod. Question number seven, who was fishing in the canal all morning? Answer होगा, Mohinder was fishing in the canal all morning. All morning यानी सुबह से. Question number 8, who noticed at the fishing rod? Answer होगा, Ranji noticed at the fishing rod. Question number 9, who showed the coin to Mohinder? Answer होगा, Ranji showed the coin to Mohinder. आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, हुज अंकल कलेक्टेड वर्ल्ड क्वाइंस? आंसर होगा, मोहिंदर्स अंकल कलेक्टेड वर्ल्ड क्वाइंस. क्वेश्चन नंबर 11, हु टुक द फिशिंग रॉड एंड सेट ऑफ टुवर्ड्स द कैनल? आंसर होगा, रंजी टुक द फिशिंग रॉड एंड सेट ऑफ टुवर्ड्स द कैनल. Question number 12. Who realized that it had been a dry season? Answer hoga, Ranji realized that it had been a dry season. Question number 13. Who saw a barefooted boy playing a flute? Answer hoga, Ranji saw a barefooted boy playing the flute. Question number 14. Who saw Ranji and looked at his fishing rod? Answer hoga, the barefooted boy saw Ranji and his fishing rod. Question number 15. Who looked at the boy's flute? Answer hoga, Ranji looked at the boy's flute. Question number 16. Who blew the flute? Answer hoga, Ranji blew the flute. Question number 17. Who made exchange of flute with the necklace? Answer hoga, the milkman's son made exchange of the flute with the necklace. Question number 18. Who wanted the necklace badly? Answer hoga, Koki wanted the necklace badly. Question number 19. Who gave a shiny rupee coin to Ranji? Answer, Koki gave a shiny rupee coin to Ranji. Question number 20. What did Ranji give to Koki? Answer hoga, Ranji gave the necklace to Koki. Question number 21. Who tossed the coin onto the counter? Answer hoga, Ranji tossed the coin onto the counter. Question number 22. Who studied the coin carefully? Answer hoga, the shopkeeper studied the coin carefully. अब आपका exercise discussion शुरू होता है. आपका exercise discussion में first question है A.
द लॉन्ग आई इज स्पेल्ट विद आई इन द मिडल ऑफ द वर्ड एंड ई एट द एंड ऑफ द वर्ड. मतलब जो आई जो है वो अगर वर्ड के बीच में रहता है तो वो उसका जो है लॉन्ग स्पेलिंग ये होता है उसका उच्चारण, और अगर अंत में होता है तो ई होता है. जैसे आप इसको पढ़िए, रीड द गिवन वर्ड्स. जैसे डी आई एन ई, डाइन, फाइन, लाइन, माइन, नाइन, पाइन, पाई, राइ, वाई, फाई, हाई, जाय, हाइट, राइट, साइड, वाइट, टाइम, लाइन, लाइफ, वाइफ, काइट, साइट, माइट, बाइक, हाइक. क्वेश्चन नंबर बी, कंप्लीट दी सेंटेंसेज विद वर्ड्स फ्रॉम द लिस्ट अबव. यानी इन वाक्यों को पूरा करना है, ऊपर जो वर्ड्स दिया गया है उसमें से, उसके लिए मैं आपका लिख दिया हूं बी. बी के फर्स्ट में क्या होना चाहिए, जैसे कैन यू डैश अ हॉर्स, तो यहां होगा राइड. कैन यू राइड अ हॉर्स. क्वेश्चन नंबर टू में आई कलेक्टेड कोंच ऑफ द डैश ट्री, यहां होगा पाइन ट्री. तो जो इसका आंसर होगा बी के वन से लेकर ट्वेल्व में जो आंसर होगा वो आपको मैं लिख दिया हूं, आप इसमें से देख लेंगे. जैसे फर्स्ट में है राइट, सेकेंड पाइन, थर्ड लाइस, फोर्थ पाइप, फिफ्थ लाइन, सिक्स डाइन, सेवन वाइट, एट काइट, नाइन फाइन, टेन हाइड, एलेवेंथ माइन, और ये ट्वेल्थ बाइक. उसके बाद आता है आपका सी, डिस्कस इन क्लास डू यू थिंक रंजी न्यू द ट्रू वैल्यू ऑफ द कॉइन दैट ही हैड. तो इसका मैं लिख दिया हूं, आई थिंक रंजी डिडंट नो द ट्रू वैल्यू ऑफ द कॉइन व्हाट ही हैड, बिकॉज ऑल द चिल्ड्रन इन द वर्ल्ड आर ट्रू इन नेचर, दे नेवर नो एनी क्लेवरनेस. सेकेंड में, व्हिच ऑफ द एक्सचेंजेस मेड बाय रंजी वॉज नॉट बेनिफिशियल, व्हाई. आंसर होगा एक्सचेंजिंग ऑफ द फिशिंग रॉड, एक्सचेंजिंग ऑफ द फिशिंग रॉड. विथ द ओल्ड क्वाइन वॉज नॉट बेनिफिशियल बिकॉज इट वॉज द ड्राई सीजन. उसके बाद आता है आपका डी. डी में है राइट द फुल वर्ड फॉर द सर्टेन वर्ड्स फ्रॉम द स्टोरी. जैसे आई, आई का यहां पे हो जाएगा आई है, सेकेंड में आइल है, तो आइल के लिए हम आई शैल और आई विल दोनों लिखते हैं. वो जैसे वो सेंटेंस बताता है कि कहां पे इसका आइल का आई शैल होगा, कहां पे आई विल होगा. इसी तरह लेट्स का लेटस, डोंट का डू नॉट, इजंट का इज नॉट, इज नॉट, इज नॉट, इज नॉट. देख लीजिए वहां पे सिक्स में आरंट, तो आरंट के लिए आर नॉट या एम नॉट होगा, क्योंकि जब शॉर्ट फॉर्म हम लिखते हैं आर नॉट का तो आरंट हो जाता है, और एम प्लस नॉट का भी शॉर्ट फॉर्म आरंट ही होता है. इसलिए आरंट का जब हमको फुल फॉर्म लिखना है तो उसमें हम दोनों लिखेंगे आर नॉट और एम नॉट. क्वेश्चन नंबर ई, मैच द वर्ड्स दैट गो टूगेदर. यानी मैच है, तो मैच जैसे वन में किसके साथ क्या होगा उसको मैं बोल देता हूं. जैसे वन में है वन रूपी क्वाइन, तो इसका आंसर होगा इंग्लैंड किंग जॉर्ज. तो ये फाइव में है तो वन का फाइव हो गया. उसी तरह टू का फोर, थ्री का थ्री, फोर का टू, और फाइव का वन. फिर जी में देखिए, वर्ड्स टेल व्हाट वी थिंक एंड वर्ड्स टेल व्हाट वी डू, सेपरेट द फॉलोइंग वर्ड्स अकॉर्डिंगली. कहने का मतलब इसको हम दो भाग में बांटेंगे. यहां जो वर्ड्स दिया गया है वो वर्ब ही है, लेकिन उसको दो भाग में बांटेंगे, एक थिंकिंग वर्ड्स और एक डूइंग वर्ड्स. तो आपका एफ में है थिंकिंग वर्ड्स और डूइंग वर्ड्स, इसको हम इस तरफ लिख देंगे. थिंकिंग वर्ड्स में डाल देंगे हर्ड, नोटिस्ड, थॉट, स्टेयर्ड और ये रियलाइज्ड. डूइंग वर्ड्स में हो जाएगा picked, held, blew, ran. क्योंकि इसमें कुछ ना कुछ एक्शन हो रहा है. Doing words यानी कुछ ना कुछ आप मतलब हाथ से कुछ करते हैं, उसको कोई चीज पकड़ते हैं, held पकड़ना. उसके बाद आपका आता है क्वेश्चन नंबर जी.
फिल इन द ब्लैंक्स विथ एन इज और आर. आप देख लीजिए यहाँ पे वन में एन, जैसे एग्जाम्पल में देख लेते हैं. वन, आई डैश योर फ्रेंड. आई के साथ एन का प्रयोग हुआ तो एम आया है. उसी तरह फिर सेकेंड नंबर क्वेश्चन में ये ई जाएगा, थर्ड में आर, फोर्थ आर. इसी देखिए आपका क्वेश्चन ये जी, फिल इन द ब्लैंक्स विथ एन इज और आर. इसे वन में है आई डैश योर फ्रेंड, तो यहाँ एम हो जाएगा, आई एम योर फ्रेंड. उसके बाद सी इज थर्स्टी, थर्ड में द हॉर्सेज आर इन द फील्ड. फोर्थ में यू आर टॉल एंड फैट. फिफ्थ में इट इज नॉट माई पेन. सिक्स्थ में हिज फ्रेंड्स आर. फ्रेंड्स प्लुरल. क्वेश्चन नंबर सिक्स, हिज फ्रेंड्स आर पुलिस मैन. अब फ्रेंड्स यहाँ पे प्लुरल हुआ, इसके लिए आर आ गया. सेवेंथ, द ट्रीज. ट्रीज भी प्लुरल है, इसके लिए आर आ जाएगा. द ट्रीज आर इन द गार्डन. एट, आई डैश लेट टूडे. तो यहाँ आई के लिए एम का प्रयोग हुआ, यानी आई एम लेट टूडे. नाइन्थ में द पैरोट्स आर ग्रीन, चूंकि पैरोट्स प्लुरल है. टेन में बी, तो बी के साथ आर का प्रयोग होता है, इसलिए इस प्रकार इसको हम लिखेंगे, वी आर प्लेइंग फुटबॉल. फिर आपका आता है एच, रीराइट द फॉलोइंग सेंटेंसेस यूजिंग वाज और वेयर. यानी इसमें जहां भी एन इज आर का प्रयोग है उसके जगह हम वाज वेयर का प्रयोग करेंगे. तो इसके लिए फर्स्ट सेंटेंस है आपका आई एम एट होम, इसके लिए एम के जगह पर वाज हो जाएगा, यानी आई वाज एट होम. सेकेंड में जेन एंड माइकल आर डॉक्टर्स, तो यहाँ आर के जगह वेयर होगा और इस प्रकार सेंटेंस बन जाएगा, जेन एंड माइकल वेयर डॉक्टर्स. थर्ड में सी इज इन द म्यूजियम, यहाँ इज के जगह वाज होगा और इस तरह सेंटेंस हो जाएगा, सी वाज इन द म्यूजियम. क्वेश्चन नंबर फोर्थ, इट इज अ बिग डॉग, यहाँ इज के जगह वाज होगा और सेंटेंस हो जाएगा, इट वाज अ बिग डॉग. फिफ्थ, यू आर माई फ्रेंड, यहाँ आर के जगह वेयर होगा और इस तरह होगा, यू वेयर माई फ्रेंड. फिफ्थ, सिक्स, वी आर हैप्पी, आर के जगह वेयर होगा और सेंटेंस हो जाएगा, वी वेयर हैप्पी. सेवेंथ, वी आर इन द किचन, यानी आर के जगह वेयर, तो इस प्रकार सेंटेंस हो जाएगा, वी वेयर इन द किचन. क्वेश्चन नंबर एट, एवरी वन इज रेडी, इज के जगह वाज हो जाएगा और इस तरह सेंटेंस होगा, एवरी वन वाज रेडी. फिर आते हैं क्वेश्चन नंबर आई, रीराइट द फॉलोइंग सेंटेंसेज यूजिंग हैव, हैज और हैड. अब जैसे यहां पे देखिए, ये सेंटेंस खुद बताएगा कि मैंने इसका सब्जेक्ट या फिर सेंटेंस का फॉर्मेशन बताएगा कि कहां पे हैज हैव होगा और कहां पे हैड का प्रयोग होगा. वन, दे हैज अ ब्यूटीफुल डॉग, तो दे के साथ हैज का प्रयोग नहीं होता है, यहां पे दे के साथ हैव का प्रयोग होगा, यानी दे हैव अ ब्यूटीफुल डॉग. सेकेंड में ही हैव फन एट पार्टी लास्ट नाइट, तो इसमें ही के साथ हैव का प्रयोग नहीं होगा, इसे यहां पे ही के साथ हैड का प्रयोग होगा. कारण है कि यहां पे टाइम दे दिया है लास्ट नाइट, और लास्ट नाइट पास्ट टाइम में हो गया, इसलिए यहां पे हैड हो जाएगा. थर्ड, माई डॉग हैड अ लॉन्ग टेल, माई डॉग हैड अ लॉन्ग टेल, यहां पे हैड की जगह हैच हो जाएगा और क्या लिखाएगा, माई डॉग हैज अ लॉन्ग टेल. फोर्थ, द कॉफी हैव मिल्क इन इट, कॉफी मेटेरियल नाउन है, इसके साथ ये हैज का प्रयोग होगा और इस प्रकार लिखाएगा, द कॉफी हैज मिल्क इन इट. फिफ्थ, ही हैड पास्ड हिज टेस्ट, तो यहां पे हैड की जगह हैज हो जाएगा और इस तरह होगा, ही हैज पास्ड हिज टेस्ट. सिक्स्थ में डू यू हैज अ ब्रदर, तो यहाँ पे यू के बाद हैज नहीं हैव होगा और इस प्रकार सेंटेंस हो जाएगा, डू यू हैव अ ब्रदर. फिर सेवेंथ में हैव यू एवर बीन टू अमेरिका, तो यहाँ पे हैज के जगह हैव होगा, हैव यू एवर बीन टू अमेरिका. और एट में आई एम सॉरी बट आई हैव टू गो नाउ, यहाँ चूंकि नाउ है इसलिए हैड का प्रयोग ना होकर करके हैव हो जाएगा. एक मिनट, ये जो क्वेश्चन नंबर आपने सिक्स देखा है कि डू यू हैव अ ब्रदर, मैं बोला हूं इसको हैव यू अ ब्रदर भी बोल सकते हैं. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर जे, टिक द करेक्ट ऑप्शन. जैसे रंजी हैड अ वन रूपी कॉइन,
और फिर ऑब्लिक लेटर के नोट है, यानी क्वेन और नोट इन दोनों में कौन सा ऑप्शन सही है, सही विकल्प कौन है, उसको आपको टिक करना है। तो मैं वहां लिख दिया हूं, वैसे आप क्वेन में टिक करेंगे। देखिए वहां फिर सेकेंड में ही वॉन्टेड गुलाब जामुन और जलेबीज, तो वो गुलाब जामुन चाहता था या जलेबी चाहता था, जलेबियों को, तो जलेबीज चाहता था, इसलिए जलेबीज में टिक होगा। थर्ड, द क्वेन हैड अ पिक्चर ऑफ किंग जॉर्ज और क्वीन एलिजाबेथ, इन दोनों में किनका चित्र था, तो ये किंग जॉर्ज का था, तो किंग जॉर्ज में टिक होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, मोहिंदर हैड अ फ्लूट और फिशिंग रॉड, तो मोहिंदर के पास क्या था, फिशिंग रॉड या फ्लूट, तो आंसर होगा आपका फिशिंग रॉड, उसमें टिक कर दें। रणजी वेंट टू फिश एट द रिवर और कैनल, आंसर होगा कैनल, आप कैनल को टिक करेंगे। सिक्स, रणजी एक्सचेंज द फ्लूट फॉर अ नेकलेस या फिशिंग रॉड, इसमें आंसर होगा फिशिंग रॉड। सेवन, मोहिंदर और कोकी वांटेड द नेकलेस बैडली, अब ये मोहिंदर और कोकी, सही आंसर क्या होगा, तो कोकी होगा, क्योंकि कोकी हार को मैंने बहुत चाहती थी, इसलिए यहां पे कोकी में आप टिक करेंगे। के में है आपका आंसर दीज क्वेश्चंस, मैंने सवाल का जवाब देना है, इसका प्रश्नोत्तर ये। वन, व्हाट डिड रणजी वांट, आंसर होगा रणजी वांटेड हॉट जलेबीज। सेकेंड, व्हाई डिड द शॉपकीपर नॉट गिव रणजी व्हाट ही वांटेड, आंसर होगा द शॉपकीपर डिड नॉट गिव रणजी हॉट जलेबीज बिकॉज दैट क्वेन वॉज आउट ऑफ यूज अ लॉन्ग एगो। क्वेश्चन नंबर थर्ड, व्हाई डिड रणजी मटर अबाउट मोहिंदर, आंसर होगा रणजी मटर्ड अबाउट मोहिंदर बिकॉज ही चीटेड हिम। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, व्हाई डिड द बेयर फुटेड बॉय हैव, आंसर होगा द बेयर फुटेड बॉय हैड अ फ्लूट। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, व्हाट डिड रणजी एक्सचेंज विद द बॉय विद कैंच, आंसर होगा रणजी एक्सचेंज द नेकलेस विद द बॉय विद कैंच। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हु फाइनली गेव रणजी द मनी ही वांटेड, आंसर होगा कोकी फाइनली गेव रणजी द मनी ही वांटेड। एल, लिस्ट टू डायलॉग्स फ्रॉम द चैप्टर एंड राइट हु सेड टू हिम, इसको चैप्टर से देखना है डायलॉग को, और किसने किससे कहा इसके बारे में है, आप इसको देखिएगा, बुक से खुद पढ़िएगा और इसमें जो है सो लिखिएगा कि किसने किससे कहा। अब एम देखते हैं, रणजी सीज द जलेबी, रणजी सीज द जलेबी सेलर मेक्स जलेबी, यानी रणजी जलेबी विक्रेता को जलेबी बनाते हुए देखता है। फिल इन द ब्लैंक्स विद वर्ब टू राइट हाउ इट इज डन, तो वह जलेबी कैसे बनता है आप इसको देखिए, वर्ड्स को इसमें भरिए। जैसे वन में है, डैश फ्लावर सेमोलिना फ्लावर बेकिंग पाउडर कर्ड एंड 3/4 कप ऑफ द वाटर इन अ बाउल, तो यहां वन में हो जाएगा मिक्स। सेकेंड में, डैश द बाउल एसाइड फॉर अबाउट 2 hours टू फर्मेंट, यहां पे सेट हो जाएगा। थर्ड में आपका विस्क हो जाएगा, विस्क थोरोली बिफोर यूज। फोर्थ, हिट वाइल इन अ कढ़ाई। फिफ्थ, पोर द बैटर इन अ स्टेडी स्ट्रीम इनटू द कढ़ाई टू फॉर्म क्वाइल्स। सेवेंथ, नहीं सिक्स, सिक्स का होगा, मेक अ फ्यू एट अ टाइम। सेवेंथ, फ्राई देम अंटिल दे आर गोल्डन ऑल ओवर बट नॉट ब्राउन। एथ का होगा, रिमूव फ्रॉम द कढ़ाई एंड ड्रेन ऑन किचन पेपर। नाइन, पुट इन द सिरप कहने का मतलब कि वो जो जलेबियों को जो कढ़ाई से निकाले आप, फिर उसको आप चाशनी में डालते हैं, वही सिरप चाशनी। टेंथ,
लिव फॉर एटलीस्ट 4 to 5 minutes सो दैट दे सोक द सीरम. 11th, टेक द जलेबी आउट ऑफ द सीरम एंड सर्व हॉट. इस तरह आपका एक्सरसाइज डिस्कशन पूरा हुआ. अब इसको आप लोग पढ़िए, फिर आपसे हम अगले वीडियो में मिलते हैं.